welcome back to my YouTube channel. So I hope you all are doing good, and this video is all about the pure sound of the exhaust of Duke 390 and जो मैंने अभी आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट इसमें लगाया है ऑस्टिन रेसिंग का, उसका प्योर साउंड रिकॉर्ड करेंगे इस वीडियो में। एंड अभी मैं हाईवे साइड आया हुआ था, थोड़ा सा आज यहाँ पे भी ट्रैफिक हो रहा है, लेकिन मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना ट्रैफिक होगा आज इधर। एक्चुअली आगे रोड ब्लॉक है इसलिए। एंड तो अभी मैंने इस पर, मैं पहले सोच रहा था इस पर कुछ आफ्टर मार्केट ऑस्टिन रेसिंग का ही स्टिकर लगाऊंगा, लेकिन अभी मैंने इनलाइन 4 से इसका एक स्टिकर मंगा दिया जिस पे लिखा है फक स्टॉक। सो एंड फिटेड अच्छे से है, मैं 3-4 दिन से चला रहा हूँ। इट्स साउंडिंग वेरी सूदिंग और काफ़ी अच्छा साउंड कर रही है, ठीक कर रही है, बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है, वो इरिटेटिंग वाला लाउड नहीं है इसमें। तो अभी इसका प्योर साउंड रिकॉर्ड करने की कोशिश करेंगे एंड इसी पे चलते हैं। रोड सही है, ये सेफ़ भी है कि आप थोड़ा सा स्ट्रेच ले पाओ इस पर, ठीक है। एंड इट्स लुकिंग सो गुड, मतलब इसके बाइक के साथ शॉर्ट बाइक है, बहुत छोटी सी बाइक है ये, उस हिसाब से क्या बोलते हैं बड़ा प्यारा सा क्या बोलते हैं लग रहा है काफ़ी। मैं जैसे जो मोल्डेड, मैं तो चाह रहा था टाइटेनियम पाइप मिल जाए मेरे को, लेकिन टाइटेनियम पाइप अवेलेबल नहीं है इसका, मतलब इतनी जल्दी मेरे को मिला नहीं है ऐसे ढूंढने में। बाकी होगा तो डू लेट मी नो इन द कमेंट्स इफ़ यू हैव दिस, या इफ़ यू हैव एनी कॉन्टैक्ट्स टू गेट द टाइटेनियम पाइप ऑफ दिस। तो चलिए फिर इसका रिकॉर्ड करते हैं प्योर साउंड, ठीक है। चलिए मैं वाइज़र बंद कर दूंगा इसका, जिससे आपको थोड़ा एयर नॉइज़ कम आएगा। एंड डू ऑल्सो लेट मी नो अबाउट द माइक क्वालिटी। मैंने माइक चेंज किया है इसका। चलिए मैं वाइज़र बंद कर देता हूँ। चलिए इसका पहले इनिशियल स्टार्ट सुन लेते हैं। क्वाइट बेसी। एक तो अभी जैसे जैसे जितना जितना इसके अंदर की वूल जलती जाएगी, ब्लैक होता जाएगा, उतना ही ये लाउड होता है, लाइक बेसी होता जाएगा। चलिए फिर चलते हैं। एक तो आज रश बहुत है। चलो एक बार फिर से कोशिश करते हैं कि अच्छा साउंड निकल पाए इसका। ये था कुछ इसका जो हमने प्योर साउंड रिकॉर्ड किया।
है, लग गया है। चलो इसको बंद कर देते हैं। एंड कुछ ऐसी लुक में है। ठीक है, ठीक है। आई होप साउंड अच्छे से रिकॉर्ड हुआ होगा, लाइक ज़्यादा विंड नॉइज़ नहीं आई होगी उसमें। तो ट्रैफिक भी बहुत हो रहा है यहाँ पे। हाँ, और पिछली वीडियो में किसी ने कमेंट किया था दैट वॉबल हो रहा है आपका हैंडल। वॉबल पता है क्यों हो रहा है? इस वजह से वॉबल हो रहा है यार। ये जो हैंड गार्ड्स लगे हुए हैं ना, ये एयर को ऐसे वो करते हैं, लाइक कभी थोड़े कभी नीचे ऊपर होते हैं, तो उस वजह से वॉबल होता है। क्योंकि मैंने और वीडियोस में भी देखा, कईयों ने रिकमेंड किया कि हैंडल गार्ड्स जो है इसके टूरिंग पे ही लगाओ। तो अभी मैं ये सोच रहा हूँ ये हटा के इनकी जगह लिवर प्रोटेक्टर्स मंगा लूँ और हैंड गार्ड्स तभी यूज़ करूँ जब मैं लंबी टूरिंग पे जाता हूँ। जैसे अभी मैं ले गया था तो वहाँ लगे हुए थे इसमें, लाइक लगे 390 में, जिनको पता है लगे आते हैं। तो ये मैं सोच रहा हूँ चेंज कराऊँ। एंड साथ में मिरर्स भी इसके बहुत ज़्यादा बड़े लगते हैं मेरे को। मिरर्स जो है बहुत ज़्यादा बड़े लगते हैं। CNC लगाता हूँ इसमें, एंटी ग्लेयर अच्छे लगेंगे। तो ये थी बाइक, ये था इसका प्योर साउंड। दैट्स ऑल फॉर टुडे। आज की वीडियो में बस इतना ही था। तो गाइज़ आप मेरे को सजेस्ट करें आपको किस टाइप की वीडियोस चाहिए ड्यूक 390 के ऊपर, और दैट्स द ओनली बाइक आई हैव। एंड इसी पे मैं वीडियोस बना सकता हूँ। क्या आपको पसंद है, किस चीज़ में एवरेज कैलकुलेट करना है इसका, तो बताइए। वैसे KTM से ऐसा कोई एवरेज एक्सपेक्ट नहीं करता मैं, तो परफॉर्मेंस करता हूँ। हाँ, ये है, इट कैन गैप एवरी बाइक इन सिंगल सिलेंडर। एंड ठीक ठाक। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। सो मीट यू इन द नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन बाय बाय, टेक केयर। एंड चलिए अगले व्लॉग में मिलते हैं। बाय।